अस्सलाम वालेकुम। गाड़ी मैं अब पार्क करता हूँ। ठीक है, गाड़ी मेरी चढ़ाई पर है। ठीक है, फिर मैंने हैंड ब्रेक खींचा। ठीक है, अब मैं इसको रिवर्स करूँगा ना तो आवाज़ आएगी, देखिएगा आप। ठीक है, अब ये आवाज़ क्यों आती है मैं इसको बताता हूँ। ठीक है, दोबारा इसको हमने पार्किंग में लगाया। ठीक है, अब ये जो हैंड ब्रेक है ना इसको हमने फुल खींच दिया। ठीक है, अब फुल खींच दिया। ठीक है, अब मैं इसको रिवर्स करूँगा तो आवाज़ नहीं आएगी। नहीं आई ना? वो इसलिए आवाज़ नहीं आई, उसकी क्या वजह है, हैंड ब्रेक आपका लूज हो जाता है। जब लूज हो जाता है, जब आप रिवर्स करते हैं तो आपको आवाज़ आती है। तो हैंड ब्रेक को आप टाइट करें। ठीक है, फिर आपको आवाज़ नहीं आएगी। चलो, ओके, अल्लाह हाफिज़।